हमारा बिटोना बीमार हो गया, हम जा रहे हैं इनको हॉस्पिटल लेके। तो दोस्तों आज मेरा थोड़ा मन ठीक नहीं है, बच्चों की रात से तबीयत खराब हो गई है। एक जो बेटी है हमारी, इसको बुखार हो गया था रात को, और मेरे पास सोविका है, इसको भी तबीयत खराब हो रही है। तो बुखार बुखार लग रहा है, पर बुखार नहीं, बाकी खांसी जुकाम हो गया है। तो डॉक्टर को दिखाने जा रहे हैं, हो जाएगा, ठीक हो जाएगा। चोरी करने जा रहा है, हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा। चल इंदिरा गांधी हॉस्पिटल है बेटा। गब्बर है गब्बर, मेरा बहादुर बच्चा है। अभी सबको देख के आएंगे हम, है ना अच्छा। बेटा। ऑलमोस्ट हम पहुंच चुके हैं इंदिरा गांधी हॉस्पिटल। दरी लगा देना भैया साइड में। चलो चलते हैं, दिखाते हैं। तो दोस्तों हम आ गए हैं घर पे दवाई लेके। ये डॉक्टर ने कुछ दवाई सजेशन करी है। एक ये पैरासीटामोल है, बुखार सर्दी के लिए, आपको दिख रहा है। एक ये देनी है 5 ड्रॉप सुबह शाम। एक ये सेफोडिक्सिन दे रखा है, प्रोक्सोटाइल, सेफोप्रोक्समाइल प्रोक्सोटाइल ओरल सस्पेंशन, ये एंटीबायोटिक है। ये भी 5 गुण सुबह शाम देनी है। और एक मल्टीविटामिन दे रखी है, इन दिन से इनको विटामिन मिलता रहा है। ये तीनों दवाई देनी है 120-60 को। ये अभी क्या दूध और क्या खा रहे हैं? वो खांसी हो, देखो ये ऐसे होती है खांसी मेरी बेटी की, हो जाएगी ठीक। पर 5 बूंद का मतलब 1 2 3 4 5। भल्ले के 5 टपका दिए, फिर दूसरी को दे दी। ठीक है। और ओए दवाई खाती ही निकल रही। वाह दीदी, वाह दीदी। नहीं नहीं दीदी वाह दीदी, व्हाट इज दिस? दीदी दीदी। यही होता है इसका, ओए ठीक होते ही निकल रही। फिर पड़ जाएगी तो बस सबको टेंशन देती रहती है। मैं नहीं मानता। ये वाली पिला दी, अच्छी अभी ये पिला दोनों पिलाना है। पापा मैं भी तो हूँ, आप भूल गए क्या? मैं फोटो खिंचवा रहा था तो आप, मैं ही देख रहा था, पोज दे रहा था। तो मेरी बड़ी बेटिया सृष्टि ने सो गई है। ये सो गई है मेरी बेटी, ठंड लग रखी थी और वो सो भी, इसको ना आती नींद, पता नहीं कब सोएगी। दवाई भी दे दी है, सोई नहीं है। सो जा, दादी के पास मस्ती कर रही है। चलो दोस्तों मिलते हैं हम अगले व्लॉग में। बच्चों की तबीयत ठीक हो जाए फिर लाएंगे अच्छे से व्लॉग। ठीक है, मिलेंगे नेक्स्ट व्लॉग में।